आप सभी साथियों को प्राइवेट जी का नमस्कार। साथियों, यूपीपीसीएल ऑफिस असिस्टेंट और एआरओ यानी कि असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर के टाइपिंग जो है आप लोगों की डेट के बारे में बताने वाले हैं हम। और साथियों, आशा करते हैं कि जिन लोगों का रिज़ल्ट आया है, जिन लोगों का रिज़ल्ट में रोल नंबर आया है, जैसा कि सभी लोग जानते हैं कि नॉर्मलाइजेशन हुआ और एक सीट पे 3 लोगों को टाइपिंग के लिए बुलाया गया है और सीट भी वैकेंट जाएगी, यहाँ तक आप लोग जान लीजिए। और इसलिए जाएगी क्योंकि एक सीट पे 3 लोगों को बुलाया गया। टाइपिंग भी काफ़ी टफ होती है, तो टाइपिंग ही डिसाइडेड करेगा, सीट वैकेंट जाएगी। जो टाइप टेस्ट पास हो जाएगा उसका सिलेक्शन लगभग तय है। तो साथियों, आज आपको हम टाइपिंग के बारे में बताएंगे, किस फ़ॉन्ट पे टाइपिंग कराई जाएगी, कैसे टाइपिंग का क्या प्रारूप आपका जो है सामने निकल के आएगा यूपीपीसीएल का। तो कि जैसा जो लोग चैनल पे नए बने हुए हैं या जो लोग जो है जुड़े हुए हैं अपने, जो जिनके साथी जो है क्वालिफाई हुए हैं इसमें, तो उनको जानकारी ज़रूर दे कि टाइपिंग कैसे कराई जाएगी, किस स्तर से कराई जाएगी। और टाइपिंग आप लोग अच्छी तरह से तैयारी में लग जाइए, क्योंकि अब ज़्यादा समय आप लोगों के पास बचा नहीं है। तो यह एक अंतिम चरण है आप लोगों के लिए टाइपिंग के लिए। तो साथियों, आइए जानते हैं टाइपिंग का क्या क्या प्रोसीजर है। टाइपिंग देखिए, यूपीपीसीएल की जो टाइपिंग आप लोगों की है, जैसा कि स्क्रीन पे आप पढ़ पा रहे होंगे कि 15 जनवरी से लेके 25 जनवरी के बीच में आपकी टाइपिंग हो जाएगी। तो साथियों, जैसा कि आज हो गया है 27 दिसंबर, और जो है 27 दिसंबर को यह वीडियो बनाया जा रहा है और आप लोगों के पास एक तरह से 20 दिन का समय बचा हुआ है। तो 15 से 25 के बीच में आप लोगों की टाइपिंग हो ही जानी है, और ये टाइपिंग किसी भी तारीख में आपकी हो जाएगी। किसी भी तारीख में आपकी टाइपिंग होनी है, सहायक समीक्षा अधिकारी का और ऑफिशियल असिस्टेंट की। यानी कि मैंने अगर बता दिया 15 तारीख, तो 15 तारीख ये नहीं कि 15 तारीख को ही हो जाएगी। 15 से 25 तारीख के बीच में किसी भी तारीख में आपकी टाइपिंग प्रस्तावित है। तो साथियों, और आपकी टाइपिंग के बारे में बताते हैं कि मैटर आपको क्या है, कैसे टाइपिंग करना है। देखिए, यूपीपीसीएल ऑफिस असिस्टेंट हो गया, चाहे एआरओ हो गया, असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर, उसकी जो टाइपिंग होगी कृति देव के पे ही होगा, जैसा कि सभी लोग जानते हैं। और 016 और 010 पे ही होगी। और टाइपिंग जो है आपकी साथियों जो है कैसे आप परीक्षा देने जाएंगे, तो क्या क्या वहाँ पे क्या प्रोसीजर होगा। तो जैसा जेआर टाइपिंग पे आप लोग टाइपिंग प्रैक्टिस करते हैं, जेआर टाइपिंग जैसे हूँ बहू उसी तरह से ही स्क्रीन पे मैटर आएगा, जेआर टाइपिंग पे ही आप लोग प्रैक्टिस करिए। और मैटर जो है स्क्रीन पे आपका मैटर आएगा और आपको स्क्रीन पे मैटर देख करके आपको टाइप करना पड़ेगा। और जब आपका समय ख़त्म हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा, तो आप कि जो प्रिंट किए हुए जो है टाइपिंग के जो प्रिंट किए हुए मैटर है वो प्रिंट आउट निकलेंगे उसके। और उसको प्रिंट आउट जब निकलेगा उसको सिग्नेचर करके आपको चले आना है। ऐसा हिंदी में होगा, ऐसा अंग्रेजी में होगा, दोनों में ये प्रक्रिया अपनाई जाएगी। जैसा कि मैंने बताया था इसके पहले भी कि वीडियो में डाल चुका हूँ बना करके कि जो है टाइपिंग आप लोगों की इसी तरह से कराई जाएगी। और 6 दिसंबर को जो है शॉर्ट हैंड वाले लोगों की टाइपिंग कराई गई थी और उन लोगों ने भी ये इस चीज़ को माना, जैसा कि सर आपने बताया था वैसा हूबहू वैसा ही कराया गया। और इसके बारे में काफ़ी लोगों ने कमेंट किया था कि गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, प्रिंट आउट कैसे निकलेगा, सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग कराई जा रही है। तो साथियों, आप लोग टाइपिंग करने जाएंगे तो आप लोगों को हूबहू खुद ब खुद पता चल जाएगा। और अभी कटाक्ष करने से या अपशब्द बोलने से कोई नहीं मिलने वाला। और जब टाइपिंग आप देने जाएंगे 15 से 20 जनवरी के बीच में, आपको खुद पता चल जाएगा। प्राइवेट जी ने जो आप लोगों को बताया था, प्राइवेट जी यूट्यूब चैनल के माध्यम से जो भी आपको बताया गया था, सही सही जानकारी दी गई थी। तो साथियों, यूपीपीसीएल की और भी वैकेंसीज़ आने वाली हैं भविष्य में, और उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। और भी तमाम इन्फॉर्मेशन के लिए, जैसे हाई कोर्ट की वैकेंसी है, हाई कोर्ट में सहायक समीक्षा अधिकारी की आई है। और जो है क्लर्क की वैकेंसी आई है, जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी आई है, स्टेनोग्राफर की वैकेंसी आई है, और जो है ग्रुप डी की वैकेंसी आई है। और बहुत सी वैकेंसीज़ आई हुई हैं, और अधीनस्थ में वैकेंसीज़ आई हुई हैं। तमाम वैकेंसियों के अपडेट पाने के लिए आप जो है जुड़े रहिए चैनल से, और चैनल पर बने रहिए। आपको नई नई सूचनाओं के साथ प्राइवेट जी आपके सामने उपस्थित होते रहेंगे। तो साथियों, बहुत बहुत धन्यवाद।
चैनल पर बने रहने के लिए। और चैनल सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक करिए ज़रूर। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों।